वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे खैरियत होंगे आज मैं आप लोगों को एक न्यू रेसिपी सिखाऊंगी मसाला भूनकर इसमें दाल और चावल को डाल दें और फिर कमाल आप लोगों के सामने होगा तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने एक पैन दे दिया इसमें मैंने ऑयल डाल दिया इसके अलावा ज़ीरा और इसमें प्याज डाल देंगे इसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर देंगे प्याज को उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट टाइप की तरफ तो प्याज को मैं सॉफ्ट कर देती हूँ उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट टाइप की तरफ प्याज हमारे सॉफ्ट होने लग गए हैं जीरा की बहुत अच्छी खुशबू आने लग गई है अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर ठीक है टमाटर डालने के बाद इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप लोगों ने ऐड कर देना है इसमें बहुत ही जबरदस्त अमेजिंग ये रेसिपी तैयार हो रही है बिल्कुल यूनिक तरीके से मैं आप लोगों को, को बता रही हूँ तो बहुत जबरदस्त तरीके से आप लोग इसको तैयार कर सकते हैं ठीक है थीके? तो माशाला से टमाटर हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं और अदरक लहसुन की खुशबू आने लग गई है अब हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्चें पिसी हुई लाल मिर्चें हल्दी पाउडर हसफेजाई जायका नमक और धनिया पाउडर ये तमाम मसाले डाल देंगे थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे ठीक है मसाले को आप लोगों ने भून देने हैं उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट टाइप की तरफ तो दो मिनट मैं इसको भून लेती हूँ दो मिनट मैंने मसाले को भून दिया अब हम इसमें डाल देंगे दाल और चावल ठीक है दो तरह की मैंने दाल यूज की है मूंग और मसूर की और चावल ठीक है एक कप जो है मैंने दाल ली है और आधा कप मैंने चावल दिए इन दोनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया था और तकरीबन तीन घंटे के लिए भिगो दिया था ठीक है तीन घंटे के लिए आप लोगों ने भिगो कर फिर इसको साफ धोकर इस तरीके से भूनना है तो माशाल्लाह से मैंने इसको बहुत अच्छी तरह से भुना है ऑयल सेपरेट होने लग गया है मैं आप लोगों को दिखा भी देती हूँ ये देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त तरीके से ऑयल सेपरेट हो चुका है अब मैं इसमें हंस ज़रूरत पानी डाल दूँगी और बिल्कुल हल्की आंच पर आप लोगों ने इसको पकने देने हैं ठीक है थीके? आप लोग खुद सोच रहे होंगे कि ये कौन सी ऐसी रेसिपी तैयार हो रही है बिल्कुल नए अंदाज से तो आगे चलकर आप लोगों को इन मजा आ जाएगा तो माशाल्लाह से पानी खुश हो चुका है अब मैं एक मैशर दूंगी और इससे थोड़े थोड़ा आप लोगों ने इसको मैश कर देना है दाल और चावलों को ठीक है हल्का हल्का आप लोगों ने मैश करना है ज्यादा मैश नहीं करना ये मैं आप लोगों के लिए खिचड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी खिचड़ी हमारी लिए तैयार होगी बहुत ही जबरदस्त तरीके से ठीक है तो अच्छी तरीके से मैंने इसको मैश कर दिया आप लोग इसकी लुक देख रहे होंगे बहुत ही जबरदस्त तरीके से ये हमारी तैयार हो चुकी है ये देखें तो मैं इसको निकालती और आप लोगों को ले चलती हूँ फाइनल लुक की तरफ माशाला से मैंने इसको एक बाउल में निकाल दिया इसमें थोड़ी सी आप लोगों ने हरी मिर्चें डाल देनी है इससे इसकी खूबसूरती में इजाफा होगा हरा धनिया डाल दें और माशाला से हमारी ये खिचड़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है बहुत ही अमेजिंग तरीके से ठीक है आप लोग एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो इनशाला आप लोगों को मजा आ जाएगा तो एक बार आप लोगों ने इस रेसिपी को ट्राई करने हैं। मुझे अपना फीडबैक जरूर देने हैं अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इन कल कर न्यू रेसिपी के साथ हाजिर होंगी तब तक के लिए अल्ला हाफि